दोस्तों खाने के मामले में इस भुक्कर खान बाबा का मुकाबला यदि सपाटू रमन से करा दिया जाए तब इन दोनों में सबसे बड़ा भुक्कर कौन है, चलो देखते हैं। सबसे पहले खान बाबा जो 20 किलो बकरे को अकेले ही ठूस ठूस के खाता और ये खाने को ऐसे खाता है जैसे मानो ये दुनिया का सबसे बड़ा भुक्कर हो। दोस्तों खान बाबा पिज्जा और चिकन ठूस ठूस के खाकर गुब्बारे जैसा फूल गया है। वहीं पर सपाटू रमन जो एक बार में 10 किलो मटन ऐसे ही खा जाता है और ये आदमी दिन भर मटन ही खाते रहता है। इसके अलावा ये 10 आदमी का खाना अकेले ही ठूस ठूस के खाता है और ये गरीबों को भी खाना खिलाता है। तो यार इस आदमी को एक लाइक कर देते हैं।